Ma'am, look center. Ma'am, look here. Roll. One second. Roll. Susan, yahan se puchna. Hello, bolo. Ek minute, hello, bolo. The film actually took about 4 years to make, and there was a lot of work, a lot of research, a lot of effort, a lot of time that went into it, because it is such a complicated story, and it was very important for me to make a story that was very non-judgmental and fair. So it was a long, long process. Can you stand over there? So I have somebody to look at? Yeah. I can see you. Manufacturing beauty. Okay. Well, part of the film has to do with the Missipia. You know, the girls who want to become want to win the Mississippi pageant, and some of the processes that they have to go through in order to fit a certain idea of what is beautiful. But the point of the film is not to denigrate that process. It's to actually put it into a certain context, and that context is women's rights, you know, and the limited choices that women face in this country. So that's the idea. Many women that are not mainstream and that have a strong language get lost, and they don't reach a lot of audience. So in order to take this movie to a mainstream audience, what are the steps that you guys are taking? Like right now, Anurag, Kashyap is mainstream coming and yes. Promoting the movie. So yeah. The other steps that you can take? Yeah. It's been amazing to be actually working with Anurag, right? I mean, I think it's probably part of the reason you guys are all here, actually, you know? Because Anurag is a brand, he's a name, everybody recognizes him. And to have him on side is basically giving the film a stamp of approval. You know, it's basically giving a sense that people should actually come out and see this film. So that was the first step. The first step was to get somebody like Anurag, who has clout, who has a reputation for good cinema, on board, on side. And we've decided actually, and then of course we're working also with PVR directors, right? And Shilavithya Bora has been fantastic for us. So our plan right now is to sort of release the film slowly, like just sort of in 5 metros, see how it goes, see if you guys all continue to support it, and then after that we'll expand. We'll go out. The choice to release it slowly has nothing to do with being judgmental. It has to do with being practical. You know, you have to, with a film like this, because it's such a niche film, and documentary is such a young, in terms of releasing films theatrically, in terms of releasing documentaries theatrically, it's a very young thing. So, we are starting to do it slowly. So, we have to make it slowly. We have to make it documentaries. So, this is why we have 3-4 films before the documentaries. So, we are the pioneers of a new industry. So, this is why we have to make it slowly. Thank you. Thank you. Thank you.
मैम वेट मैम वेट मैम ये सेंटर मैम मैम ये सेंटर मैम मैम दिस कॉर्नर ऑफ यू प्लीज मैम ये सेंटर मैम मैम ये स्टेडियम मैम सामने पे ऑल ऑफ यू मैम स्टेट मैम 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 ये मीडिया विनोद ऐसा नहीं चलेगा थैंक यू बाइट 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 वेट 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 लुकिया मैम ओके डन डन बाइक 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 अपना भी पकड़ना है तुमको बोलो भाई पूरा कहानी मत अरे भाई रुक रहे पहले जनता होएगा नो वन टोन ये रतन बूम पकड़ भाई बूम पकड़ भाई बूम पकड़ भाई ले बूम ले ये मैं बूम ले अरे अरे वो आर वाले को नीचे बोलना है अरे नीचे लो भाई नीचे लो थोड़ा ज्यादा बूम नीचे ले लीजिए नीचे लो रोल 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 हां रोलिंग ओके ऐसा कर तो रिपोर्ट कर रोलिंग आगे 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 बूम आगे ले डॉक्यूमेंट्री की देखिए पहले जब आपने देखी होंगे तो आप कितनी रोलिंग रोल डॉक्यूमेंट्री को बेस सवाल पूछ रहे हैं ना घड़ी घड़ी क्यों रोल रोल कर बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूं क्योंकि ये मेरी खुद की कहानी है एंड आई ट्रस्ट मिशा एज अ डायरेक्टर अ लॉट उसने हमारी कहानी बहुत ही ज्यादा इंस्पिरेशनल तरीके से पोर्ट्रे की है एंड आई होप दैट ये सारी भारत को ही नहीं सारे वर्ल्ड को इंस्पायर करे हमारी कहानी ये कहानी कही जा सकती है समथिंग अनयूजुअल निकाला गया मैं ये नहीं कहूँगी कि हमारी कहानी अनयूजुअल है क्योंकि भारत में इंडिया में ऐसे बहुत सारे फैमिलीज हैं इनफैक्ट जो जहाँ बच्चे सिंगल पेरेंट से सिंगल पेरेंट्स इज जस्ट दैट आई रीच्ड अ लेवल आफ्टर मिस इंडिया मेरी कहानी लाइट में आई एंड फॉर्चुनेटली अ लॉट ऑफ पीपल हैव टेकन इट एज एन इंस्पिरेशन तो हाँ यूजुअल कहानी तो है बट अनयूजुअल भी है इन अ लॉट ऑफ वेज बिकॉज द ग्रेस ओके लास्टली जानना चाहूँगा फैशन वर्ल्ड में डिजाइनर्स भी बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं तो एमी पटेल के बारे में आप कुछ कहेंगे एज अ डिजाइनर एज अ पर्सन मैं अपनी तरफ से एक बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट चीज बोलना चाहूंगी द रीजन आप सब लोग यहाँ है द रीजन ये डॉक्यूमेंट्री बन पाई है और सबसे बड़ा रीजन द रीजन व्हाई आई एम हियर इज ओनली एंड ओनली बिकॉज ऑफ माई मदर एंड इट्स द बेस्ट डे टूडे फॉर मी बिकॉज माई मदर इज हियर मम्मा ये कारण है कि हम सब लोग आज यहाँ हैं ये डॉक्यूमेंट्री के लिए इट्स अ वेरी स्पेशल डे फॉर मी ये मेरी स्टोरी है जो आप सब लोग देखेंगे आज सो मम्मी प्लीज से और मैं अपने बच्चों को पालूंगी मैंने कोई एहसान नहीं बट ये आज मेरे से ज़्यादा कोई घमंडी मैं बोलूँ आई एम सॉरी टू यूज दिस वर्ड कि सबसे ज़्यादा मैं मेरे को बहुत गर्व हो रहा है जिसने खाली इंडिया में ही नहीं पूरे वर्ल्ड में नाम किया है मेरा और यस आई एम वेरी थैंकफुल टू गॉड और आप लोग की वजह से इतना हमको
और मेरी बच्ची को प्रोत्साहन मिला. ये मैं सच्ची बोल रही हूँ कि यू वर द गाइज हु रियली ट्रस्टेड अस और हमें कवर किया या बहुत अच्छे वे में. तो उसके लिए मैं सब मीडिया का बहुत शुक्रगुजार हूँ. थैंक यू एवर सो मच एंड गॉड ब्लेस यू ऑल. चलो बाइट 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 है.
future mein pata nahi, maybe I will become a director, I have no idea, but yeah, for sure, I think the form is great. The white color ke film mein hai na, action karo na, samne mein maro, audience se photo na karte, kitna mushkil hota hai. मुश्किल है क्योंकि हमारे दिमाग में डॉक्यूमेंट्री एक बहुत बोरिंग सी थोड़ा सा ज्ञान देने वाले फिल्म है, बट ऐसे वाले डॉक्यूमेंट्री चाहिए जो बोरिंग है, लाइक दिस फिल्म, द वर्ल्ड बिफोर, इट्स नॉट जस्ट प्रीचिंग, इट्स रियली वेरी एंगेजिंग, एंड इट्स Thank you very much. Bite. Okay, thank you. जी आई थिंक यू नो इंडिया में जो स्टेटस है लड़कियों का बहुत ख़राब है कम्पेयर टू द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड, एंड द होल वर्ल्ड इज़ लुकिंग एट इंडिया नाउ, एंड इट्स समथिंग के वी हैव टू स्पीक अबाउट इट, डिस्कस करना चाहिए और एक्शन भी लेना चाहिए. ऐसे लोग, दिस इज़ इलीगल जो हो रहा है यहाँ पे, तो लोग बात करते हैं पर कुछ करते नहीं है. यहाँ पे जस्टिस सिस्टम काम नहीं करती है ठीक से. सो आई थिंक दैट एज अ लॉ ग्रेजुएट एंड समवन हु इज इंटरेस्टेड इन ह्यूमन राइट्स लॉ, दिस इज समथिंग आई वुड रियली लाइक टू लुक एट, एंड इन द फ्यूचर वंस आई हैव मोर एबिलिटी टू डू समथिंग टू मेक अ डिफरेंस, आई वुड लाइक टू वर्क टुवर्ड्स यू नो द राइट्स ऑफ यंग वुमेन इन इंडिया. गुड इवनिंग. पल्लवी, आज आप लड़खड़ाते हुए आई हैं. नहीं, मैं बिल्कुल अच्छे से चल के आई हूँ. क्या वो आपने हाथ में आपके मतलब एक छड़ी थी? हाँ, सुंदर परी के हाथ में, ये क्या था? नहीं, मेरे मेरा मोच आ गया है पैर में काफी बुरी तरह से, तो आई एम जस्ट टेकिंग हेल्प टू. कैसे कैसे हुआ ये? मैं एक डांस रिहर्सल में गई थी. ओके, पर अब आप वापस से खुल के लोगों के सामने आने लगे, लाइक यू आर कमिंग इन द लाइमलाइट. अच्छा? पहले आप बीच में फिल्म के रिलीज के बाद थोड़ी कम हो गई थी, लेकिन नाउ आपने ये कॉन्शियस डिसीजन है कि सोशल होना है. मैं तो बहुत सोशल हूँ आई थिंक बाय नेचर, सो इट्स नॉट अ कॉन्शियस डिसीजन, बट आई थिंक बेशरम के एकदम रिलीज़ के बाद मैं हवाई ज़्यादा के लिए शूटिंग कर रही थी, एंड उसके बाद मैं ऑस्ट्रेलिया में थी. आई जस्ट कम बैक टू इंडिया इन द लास्ट वन मंथ. इतनी गर्मी में आ गई आप ऑस्ट्रेलिया? बहुत खराब है. इन प्रोडक्शन वालों से कहें कि कभी शूट नहीं करना चाहिए मई के मई में. चलो, अब 9 तारीख से अपने मानसून आ रहा है, काफी खुश होंगी मानसून के लिए? आई नो, आई कांट वेट. यहाँ पे गर्मी इतनी बढ़ गई है, पर मैं तो घर जा रही हूँ अगले हफ्ते ठंड पाने के लिए. जी जी, लाहौर का कुवत. अच्छा, मैं उसी बात पूछूं, कल एक बड़ा मैच है वीर जारा के बीच में. हाँ जी, कुछ कहना चाहेंगे आप, किसकी साइड ले रही हैं आप? मुझे वीर जारा पिक्चर बहुत पसंद है. वीर और जारा दोनों मेरे फेवरेट हैं, सो आई विश देम बोथ द बेस्ट. पर किंग्स 11 पंजाब या कोलकाता नाइट राइडर्स? आई थिंक कोलकाता हैज हैड अ लॉट ऑफ सक्सेस एंड दे डिजर्व टू विन, बट मेरी जो पंजाबी रूट्स हैं वो उगल के आ रहे हैं थोड़े से, सो आई डोंट नो, मे बी आई रूट फॉर पंजाब टुमारो, आई एम नॉट श्योर. थैंक यू सो मच, हैव अ प्लेजेंट इवनिंग, कीप मीटिंग अस अगेन एंड अगेन. थैंक यू. नहीं नहीं सर, आपका दिखाऊंगा मैं, ऐसा मत पकड़ना. नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं, आप मेरे सामने पकड़े अच्छा नहीं लगेगा, आप मेरे सीनियर हो.
गाइस रोलिंग हां सबसे पहले तो आपसे पूछना चाहूंगा आपने इस यू नो डॉक्यूमेंट्री की ट्रेलर्स भी देखी होंगी तो आप कितनी एक्साइटेड हैं इस फिल्म को देखने के लिए Well, I'm excited. I'm very, you know, keen to actually watch Hindi, this. Hindi, please. Acha, sorry. Well, ji, main excited hoon. Main ye documentary zarur dekhna chahti hoon. Kyunki mujhe lagta hai ki ek bahut important aur strong topic hai. So, isliye, yeah. अली ऐसा भी कहा जा सकता है आजकल आप खुद को बहुत ज़्यादा सोशल रख रहे हैं सोशल इवेंट्स पे दिख रहे हैं यू नो ऐसी ऐसी रेड कार्पेट्स हर जगह पर आ रहे हैं तो कहीं ना कहीं एक छोटी सी तैयारी हो सकती है खुद को तैयार आप कर रही हैं आगे चल के प्रमोशंस आपकी फिल्म्स को लेकर कौन सा फिल्म कोई भी अभी वो आप छुपा रहे हैं तो हम क्या कर सकते हैं अच्छा मुझे लगता है कि जब कोई फिल्म है ना तो मैं बताऊँगी अभी फिल्म में आए अनुराग की फिल्म है ये फिलहाल अनुराग भी फिल्म के मतलब पार्ट है तो क्या हम आने वाले दिनों में अनुराग की फिल्म आपको देख सकते हैं या फिर आप यू आर इंक्लाइन टू वर्क विद अनुराग कश्यप आई वुड लव टू वर्क विद हैव यू आस्क्ड फॉर एनी रोल फ्रॉम हिज साइड आई हैव नॉट आस्क्ड फॉर एनी रोल बट यू नो No, but I feel, you know, इस इंडस्ट्री में बहुत बहुत अच्छे डायरेक्टर्स हैं So, and you know, I feel as an actress, I would love to work with all of them, you know, kyunki ek alag experience hungi sab director ke saath. तो एली आपने अभी कहा कि इस इंडस्ट्री में बहुत ही अच्छे डायरेक्टर्स हैं और सभी के साथ आप काम करके एक्सपीरियंस लेना चाहती हैं तो हाल फिलहाल में आप किसके साथ काम करके एक्सपीरियंस ले रही हैं वो जानना चाहेंगे किसके साथ मतलब किसके साथ हाँ थोड़ा सा ज़्यादा जी नहीं मैंने अभी तक कोई पिक्चर साइन नहीं किया तो हम ये बोल सकते कि आप अभी एली फिलहाल फ्री है खाली है मतलब खाली मतलब फिल्म के साथ हाँ फ्री है बिल्ला है ऐसा कुछ नहीं है तो मतलब आप वेला नहीं है तो फिर आप कौन सा फिल्म कर रही हैं खुद बता दीजिए किसके साथ हैं बताइए मुझे लगता है कि मैं अभी ये डॉक्यूमेंट्री देखना चाहती हूँ नहीं नहीं बिल्कुल बिल्कुल आप वो डॉक्यूमेंट्री देखिए लेकिन एक बार ये तो बता दीजिए कि आप कौन से फिल्म के साथ जुड़ चुके हैं बिकॉज मीडिया रिपोर्ट्स तो बहुत सारी आ रही है कि आप इस फिल्म के साथ जुड़े हैं उस फिल्म के साथ जुड़े हैं तो रूमर्स क्लियर कर दीजिए ना कि आप बेसिकली कौन से फिल्म के साथ जुड़े हुए हैं जब आएगा तो मैं बताऊंगी और हमने ये भी सुना है कि आप सलमान ने आपको किसी फिल्म के लिए ऑफर किया हुआ है हमने ये भी सुना था कौन सा फिल्म खबर वही आपसे जानना चाहेंगे कि क्या सलमान साहब की बातचीत होती रहती है डेली बेसिस पे या फिर हफ्ते में एक आध बार क्या सोहेल की प्रोडक्शन हम प्रोडक्शन क्या आप मिल चुकी हैं क्या कुछ ऐसी कुछ बातचीत हुई आपके पहले यहाँ देखिए क्या मैं जा सकती हूँ नहीं नहीं इस सवाल का आप जवाब दीजिए फिर आप प्लीज चले जाइए सर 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 प्लीज मैं डॉक्यूमेंट्री देखना चाहती हूँ एग्जैक्टली मुझे जानना है पाँच मिनट में खत्म हो रही है तो आप जवाब देके चले पाँच मिनट खत्म हो गई खत्म हो रही है पाँच मिनट के अंदर खत्म हो रही है नहीं मैंने अभी सुना कि अभी भी स्टार्ट हुआ चिंता मत करिए आपके लिए अभी शुरू कर देंगे वापस शुरू कर देंगे लेकिन उस सवाल का जवाब फिलहाल वो रह गया जो मैंने पूछा No comments, बस ओके थैंक यू